अस्सलाम वालेकुम लिसनर व्यूअर, कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका होस्ट नबी दिवास, हमारे चैनल एजिंग टेक में आपका मैं खुशामदीद कहता हूं। आज ये इस इंटरेस्टिंग वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसी एप्लीकेशन का रिव्यू पेश करूंगा जिससे आप इस्तेमाल करके अपनी आवाज़ के अंदर ना शोर ख़त्म कर सकते हैं और उसे क्लीन और उसे अच्छा बना सकते हैं। ठीक है, तो आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी जो आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगी, जिसका नाम है लेक्सस ऑडियो। ठीक है, आपको यहाँ से सिंपली से ओपन करना। ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे ऊपर आप देख रहे हैं, यहाँ पे आप अपनी क्लिक करके अपनी आवाज़ रिकॉर्ड कर लें। ठीक है, रिकॉर्ड करने के बाद आपने यहाँ पे 3 डॉट के ऊपर क्लिक करना है। 3 डॉट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने इफेक्ट में आना है। इफेक्ट में आने के बाद आप यहाँ से अपनी ये देखेंगे नॉइज़ रिडक्शन, आप यहाँ से अपनी आवाज़ के अंदर जो भी शोर है आप यहाँ से आगे पीछे करके आप जहाँ पे आपको ठीक लगे आप यहाँ से चेंज कर सकते। ठीक है, उसके बाद आप फिर इफेक्ट में आएंगे। इफेक्ट में आने के बाद आपने यहाँ से अगर आप अपनी पिच चेंज करना चाहते हैं अपनी पिच चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपनी स्पीड को चेंज करना चाहते हैं अपनी स्पीड को चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आप शोर ख़त्म कर सकते हैं। शोर ख़त्म करने के बाद आप इसे कंप्रेस कर सकते हैं। कंप्रेस ख़त्म करने के बाद आप अपना इसे एम्पलीफायर के उसे भी चेंज कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ से इको भी अपनी चेंज कर सकते हैं। ठीक, काफ़ी इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है, ख़ासतौर उनके लिए जो कि अपने मोबाइल के ऊपर वीडियो रिकॉर्ड करते हैं। ठीक है, उन यूट्यूबर के लिए जो कि एंड्रॉयड यूट्यूबर हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि छोटी सी वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ वाले बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक करिए ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहें और हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। थैंक यू फॉर